अस्सलाम वालेकुम। अज का साडा टॉपिक है जिहड़ा रनिंग करदियां या वाक करदियां या सीढ़ियां चढ़दियां जिहड़ा साडा साह फुलदा है, कोई बीमारी नहीं। यानी अगर तुसी रनिंग करदे हो तो तुसी कहंदे दौड़िया नहीं जांदा पे, तो यार मैनूं कोई बीमारी है, मैनूं साह की बीमारी कोई मसला, ऐसी कोई गल नहीं। तो ना ही किसी डॉक्टर को चैक करवाने की लोड़ है कि मैनूं यानी जिहड़ा वो साह मेरा फुलदा तो कोई मैनूं बीमारी है, क्योंकि डॉक्टर ने फिर अपने हिसाब दे यानी जिहड़ा वो तुहानूं दवाइयां लिख देगा। यानी जिहड़ा जबकि बीमारी नहीं, जिहड़ा साह चढ़ना यानी जिहड़ा ये रूटीन तो हट के जो तुसी कोई भी काम करना है, मतलब सीढ़ियां आम रूटीन दे विच तुसीं ऑक्सीजन भी लै रहे हो, कार्बन डाइऑक्साइड जिहड़ा तुसीं वो खारज भी करते पे हो, यानी मूँह राज जिहड़ा इस तरह पता भी नहीं तुहानूं चलदा। जबकि जो तुसीं रूटीन को हट के काम करना तो तुहाडा जोर लगना, जो जिसम के 639 मसल्स का जोर लगना तो उन्होंने यानी जी तवानाई सर्फ करनी है, यानी जरा वो बदले च कार्बन डाइऑक्साइड जिसम च पैदा होनी है। यानी जरा जिमें गड्डियां च गड्डी जो चलती है तो वो एक्टिविटीज़ गड्डी करती है तो वह कार्बन वह पैदा होंदा, धुआं पैदा होंदा। इस तरह साढ़े 639 मसल्स जो कोई एक्टिविटी करते हैं जोर वाली तो उन्होंने बदले कार्बन डाइऑक्साइड जिसम च पैदा होंदी है। वो हुण उन्होंने फिफड़ियां जमा हो गई, वो वजह तो साडा साह फुल गया। रूटीन की तो निकल रही है मगर वो एक्सट्रा है, वो फिफड़ियां च स्टोर है, वो नहीं निकलनी। यानी जरा वह तरीकाकार की है कि तुहानूं उन्होंने कढ़ना पैना। यानी किस तरह जो तुसीं सीढ़ियां चढ़नियां नाल धक्को जोरी खिंच के बाहर सुट्टी आना है उन्होंने। यानी जरा रनिंग करनी है नाल नाल कार्बन डाइऑक्साइड नूं नाल नाल बाहर सुट्टी आना। पहला प्रैक्टिस कर रहे हैं फूका मारन दी, जो रनिंग करनी फिर इस नाल ट्रेनिंग नूं जारी रखना है, कार्बन डाइऑक्साइड नूं खिंच खिंच के बाहर सुट्टन दी। तुहानूं फिर रुकोगे नहीं। यानी जरा तुहानूं तुसीं थक नहीं सकदे, तुसीं रुक नहीं सकदे। सीढ़ियां चढ़ो, तुसीं घोड़े आंगर भावें दौड़ो, तुहानूं यानी जिहड़ा वे जिहड़ा बीमारी तुसीं समझदे हो साह की बीमारी, वो कोई बीमारी नहीं तुहानूं। तुसीं बेहतरीन हो, यानी सिर्फ टेक्नीक्स अपनाउण दी यानी जिहड़ा वो जरूरत हुंदी है। यानी जिहड़ा ठीक है तो तुसीं घोड़े आंगर दौड़ सकदे हो जिहड़ा, तो उहदे वास्ते फिर समझ लवो कि फूका मारन की जरूरत है। यानी जो फूक मारनी कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकल जाए, फिफड़े फ्रैश हो जाने, तुहाडी ब्रेक लगनी नहीं। ऐं तो तुसीं दौड़ो तो प्रैक्टिस करके वेखो, तुसीं 100 मीटर दौड़ोगे तो ब्रेकां लग जाएगियां, क्योंकि ऑक्सीजन में कार्बन डाइऑक्साइड जमा है, तुहाडे कोल दौड़न नहीं होएगा। तुसीं कहो यार साह फुल्लन की मैनूं बीमारी है, मैं तो नहीं दौड़ सकता, जबकि तुसीं दौड़ सकते हो, कोई प्रॉब्लम ही नहीं। तुहानूं सिर्फ टेक्नीक नहीं है तुहानूं आंदी, इहदी प्रैक्टिस करो, इस एक्सरसाइज की प्रैक्टिस करो कि फिफड़ियां चों खिंच के बाहर सुट्टना है। जिवें फूकनी नाल फूकां मारी दियां, या अग लगी है तो माचिस की तीली नूं तुसीं भजाना, फूक मारदे हो। यानी जरा इस तरह यानी जरा रनिंग करदियां सीढ़ियां चढ़दियां लगातार मसनूई तौर के उत्ते प्रैक्टिस है करदिया जाना। यानी धक्को जोरी आर्टिफिशियल यानी जरा घर उन्होंने बाहर खिंच के सुट्टना पैना, नैचुरल